झांसी में कानपुर रेल लाइन किनारे झाड़ियों में आग लग गई। आग की लपटों और धुआं होने के कारण कानपुर से झांसी की ओर आ रही मेमो ट्रेन को रोक दिया गया। करीब आधा घंटे से अधिक देर तक ट्रेन खड़ी होने के कारण यात्री परेशान होकर पैदल ही स्टेशन की ओर निकल पड़े। इधर जब इसकी सूचना फायर ब्रिगेड और आरपीएफ को हुई तो वह मौके पर पहुंचे और आग को बुझाने का प्रयास शुरू कर दिया।